मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो बेल आइकन का बटन दबा दें और मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। आगे आ रही है हमारी बड़ी ईद। बड़ी ईद के लिहाज से बहुत मज़े का दावत वाला हमने पुलाव बनाया और बहुत मज़े का, बहुत अच्छा, बहुत आसान भी है और मज़े का भी है। इसके तरीका जो है बहुत आसान है। आए मैं आपको बताती हूँ और ये बहुत जल्दी बन जाता है और मेहमानों को बहुत पसंद आएगा। आए मैं आपको बताती हूँ इसको कैसे बनाना है। ये आपको दिखा रही हूँ इसका ये देखें एक एक कन्नी और बहुत ही मसाले वाली लग रही है आपको और ये बहुत ही मज़ेदार। और आपको पता है कि बहुत कम मसाले डाले हैं। आए मैं आपको बताती हूँ। ये हमने पानी रख लिया है गोश्त गलाने के लिए, वही मैं बताती हूँ। जिसको प्रेशर कुकर की ज़रूरत होती है मैं प्रेशर कुकर में भी बताती हूँ और जिसको ऐसे भी गल जाता है तो मैं उसका भी बताती हूँ। असल में मैं फ्रिज कर लेती हूँ तो बहुत आसानी से ये हो जाता है। प्याज डाला हमने एक और एक ही हमने टमाटर डाला है। फ्रिज में रखने से ये हो जाता है कि गल जाता है जल्दी और आप 1-2 घंटे के लिए फ्रिज में रख लें। और लहसुन अदरक भी मैंने एक एक चमचा ले लिया है और ये इसको भी हम शामिल कर लेंगे। और मिर्चों का भी मेरे पास एक ही चमचा है और इसको भी हम शामिल कर देंगे इसमें। और ये इसको मिला के अच्छे से इसमें जो मसाले डलने वाले हैं वो भी डाल लेंगे। मगर अभी इसमें मसाले जो डले हैं वो बता रही हूँ आपको। लाल मिर्चें मेरे 1 चम्मच, ये मेरा छोटा चम्मच है इसलिए मैं आपको दिखा रही हूँ। हल्दी आधा चम्मच और नमक हस्बे ज़ायका। और इसको हम ला के क्या करेंगे कि ढक देंगे और गलने देंगे अपने गोश्त को। जब तक हमारा गोश्त गल नहीं जाता तो उस वक्त ढक्कन लगा कर दूसरी तरफ आए मैं आपको बताती हूँ इसका तड़का। ये मैंने तेज़पत्ता लिया है, दालचीनी ली है, बादियान के फूल लिए हैं, इलायची ली है और ज़ीरा लिया है और ये काली मिर्चें और इलायची जो हमारी आम इलायची खाई जाती है वो है और इमली है। इमली का मैं बाद में बताऊंगी, इमली नहीं डाल ली मैं अभी। इसको हम क्या करेंगे थोड़ा सा ब्राउन कर लेंगे हल्का सा, जैसे कि हमारे ये पुलाव में खुशबू आ जाए। और इसको हिलाना बहुत ज़रूरी है। आप बिल्कुल एक ये ना कर दे कि छोड़ दिया और इधर चले गए उधर चले गए, नहीं। आपने इसको थोड़ा सा चमचे की मदद से जो तेल डाला हुआ है उसमें आपने ब्राउन करना है और ये खुशबू इसकी बहुत मज़े की लगती है। अच्छा, ये जो गोश्त हमने गला के रखा हुआ था वो एक साइड हमने करके रख लिया और इसको हमने अब इसमें शामिल करना है। जितना गोश्त हमारे पास, मैंने आपको 1 किलो का गोश्त का बोला था कि 1 किलो मेरे पास गोश्त है। और चावल मैंने कम लेने हैं, चावल हमारे फैमिली के हिसाब से मैंने कम ही लिए। और इसमें आप 1 किलो भी डाल सकते हैं मगर मैंने 2 गिलास चावल डाले हैं, ज़्यादा नहीं डाले। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है और ये मसाला हमारा कितना ज़बरदस्त कौरमे वाला मसाला हमारा तैयार हो गया। अच्छा, इसमें ना ये इतना मज़ेदार ये जो हमने मसाले डाले हैं ना ये बहुत खुशबू कर रहे हैं और बहुत मज़ेदार बनेंगे और खाने भी लजीज होंगे। अच्छा, इसके बाद हम क्या करेंगे कि जितना इसमें पानी शामिल हो सकता है ना। अच्छा, ये मैं आपने बोला था कि इमली मैं बाद में बताऊंगी। अच्छा, जो इमली है ना मैंने उसको पीस ली है, उसमें पानी में थोड़ा सा पानी में पीस लिए और इसमें बाद में डालूँगी। पहले इसलिए नहीं डाला कि जो हम लोग इसके इमली का जो जायका है वो ख़त्म हो जाता है और फिर हमारी इमली में जायका नहीं रहता है, इसलिए आप भी इनको एंड में ही डाला करें। अच्छा, इसको हम क्या करेंगे अब मिला लेंगे। मिलाने के बाद इसमें एक और 2 मतलब चीज़ें और डलेंगी, वो भी मैं आपको बताती हूँ। बहुत मज़े करेगा ये पुलाव हमारा दुगना। ये इसमें मैंने पिस्ता और बादाम इसमें शामिल करूँगी, जब आपके नवाले में मुंह में आएगा और बहुत ही मज़ेदार लगेगा ये पुलाव। ये पुलाव इतना मज़ेदार, हाँ मैंने खाया है कहीं और मैंने उसी का आपको बनाना बता रही हूँ। ये बहुत मज़े का हमारा पुलाव बनेगा। आप भी यूँ ही ट्राई करें और आप मेरे को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करा करें। जब अभी तो जायका नहीं आएगा, जब आप खाएंगे तो जायका आएगा। एंड में डालेंगे हम बिरयानी मसाला। बिरयानी मसाला भी हम थोड़ी देर भूनेंगे, इसका भी जायका अपना ही है। आपको पता है बिरयानी मसाले तो बहुत हमने डाले, आप ना भी डालें तो कोई बात नहीं, मगर बिरयानी मसाले के बग़ैर बिरयानी
पुलाव या बिरयानी वो अधूरी होती है। ये हमारा पुलाव बहुत मज़े का और बहुत अच्छा बनेगा। अब हम इसमें शामिल कर दिया पानी जितना हस्बे ज़ायक़ा। जैसे कि मैं बोलूँगी कि आपको कि मेरे पास 2 गिलास चावल है तो मैंने 4 गिलास पानी डाला है। और मैंने अच्छे से भिगो के रखे हुए थे। वो पहले मैंने चुन के अच्छे साफ़ करके भिगो के रख लिए हैं और अब उसमें माशाल्लाह से पानी जा चुका है। और अभी इसमें मैं शामिल कर दूँगी थोड़ा सा इसमें वो उबाला आ जाए। और देखें हमारा ये उबाला आ चुका है बहुत जल्दी, और बहुत साथ साथ हमने पकाया भी है और साथ साथ हमने दिखाया भी है, इसलिए टाइम नहीं लगा। इसमें हम शामिल करेंगे चावल जो हमारे 2 गिलास हैं, और पानी डाला हमने 4 गिलास, क्योंकि गोश्त हमारा गल चुका है बहुत अच्छे से। और इसमें चावल हम शामिल करेंगे, जो चावल कोई इतने वो नहीं है कि लंबे वाले, जो मेरे घर के चावल हैं वही मैंने इस्तेमाल कर रही हूँ। ना इतने लंबे हैं और ना इतने छोटे हैं, मैंने घर के लिए बनाने थे तो इसलिए मैंने यही शामिल कर लिए। और ये भी बहुत मज़े के, बहुत अच्छे हैं। और गाँव के चावल हैं, बहुत खुशबू उठाते हैं। आपको पता है गाँव के चावल बहुत अच्छे और लंबे नहीं होते, मगर बहुत अच्छे और मज़े के लगते हैं। अच्छा, ये हमारा पुलाव माशाल्लाह से बहुत अच्छा और तैयार होगा। अच्छा, ये रह गया हमारा 1 कनी चावल। अब इसको क्या करेंगे, हम दम पे लगा देंगे। आपको दिख रहा है कितने मज़े के हमारे चावल दिख रहे हैं। इसमें मैं क्या करूँगी, हल्की आंच रख के इसको मैं दम पे लगा दूँगी। जब भी आप बनाएं चावल, और बहुत अच्छे बहुत मज़े से अपने दिल से बनाएं। एंड में डालेंगे हम पुदीना हमारे पता है चावलों में और ज़्यादा खुशबू बढ़ाता है, बहुत मज़े के लगते हैं। एंड में हरे भरे भी बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, इसलिए मैंने पुदीना डाल दिया। और अब मैं इसको दम पे छोड़ दूँगी। ये हमारे चावल बिल्कुल, हमारा पानी ख़त्म हो चुका है, मगर इसको दम थोड़ी देर के लिए लगा देंगे, ढक्कन को बंद कर देंगे और इसको हल्की सी आंच, एकदम वो थोड़ी सी आंच और रह जाएगी। ये देखिए हमारे चावल बिल्कुल माशाल्लाह से तैयार हो गए हैं। और इस तरह ही आप भी बनाएं और बहुत मज़े से खाएं। अब हम डिश में निकालेंगे। ये चावल मैंने आपको बताया है, घर के चावल हैं, इतने लंबे वाले नहीं हैं, मगर मज़ेदार चावल हमारे बने हैं। और ये बहुत ज़्यादा खुशबू तो इतनी ज़्यादा आ रही है कि बहुत ही ज़्यादा खुशबू है और बहुत अच्छे लग रहे हैं। ये देखिए कितने मज़े के चावल हमारे बन चुके हैं, तैयार हो गए हैं। आपने भी ऐसे ही बनाने और बहुत मज़े से खाने। बड़ी ईद आगे आ रही है, आपने भी इसी तरह बनाएं और मेहमानों को ज़रूर खिलाएं और मेहमानों से तारीफ़ें लें। आपने मेरे को लाइक शेयर तो करना ही करना है लाजमी, और दुआओं में याद रखना है। ये देखो हमारा गोश्त बिल्कुल अच्छे से गल चुका है, और आपने दुआओं में याद रखना है। अल्लाह हाफ़िज़।